الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأطبائه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته أجمعين أما بعد قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في دعائه اللهم إني أعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن أو كما قال صلى الله عليه وسلم. بزرگان محترم، معزز دوستوں، بھائیوں، عزیزوں، اور اپنے گھروں پر بیٹھ کر سننے والی ہماری مائیں، بہنیں اور بیٹیاں، دنیا فتنوں سے بھری ہوئی ہے. فتنہ کا معنی ہوتا ہے آزمائش، امتحان. فتنہ کا معنی ہوتا ہے گولڈ اور سونے کو آگ پر تپانا، تاکہ جو صحیح سونا اور گولڈ ہے وہ الگ ہو جائیں اور جو ملاوٹ اور کھوت ہیں وہ الگ ہو جائیں. ظاہر سی بات ہے کہ فتنوں کے ذریعے سے، حالات کے ذریعے سے، ابتلا و امتحان کے ذریعے سے بھی مقصود یہی ہوتا ہے کہ ایمان والے، اللہ کو ماننے والے، اس کو یاد کرنے والے اور اس کے باغی بندوں میں فرق ہو جائیں. فتنے مختلف شکلوں میں ہوا کرتے ہیں. کبھی فتنہ ہوتا ہے اولاد کا، اولاد بھی ایک امتحان، آزمائش کا ذریعہ ہے. اولاد کا ملنا بھی امتحان کا ذریعہ ہے، نہ ملنا بھی امتحان کا ذریعہ ہے. بعض مرتبہ اللہ تعالیٰ اولاد دیتا ہے اور یہ دیکھتا ہے کہ میرا بندہ اولاد کی نعمت پر شکر گزار بنتا ہے یا نہیں، اور اولاد نہ ملنا، اس میں بھی اللہ کی مصلحت اور حکمت ہے. وہ دیکھتا ہے کہ میرا بندہ اولاد کے نہ ملنے پر مجھے چھوڑ کر غیروں کے در پر تو نہیں جا رہا ہے کہ بھلا یہ باپو مجھے اولاد دے دیں اور یہ سادھو مجھے اولاد دے دیں اور اس سے ہو جائیں، کہیں یہ مجھے چھوڑ کر دوسرے کے سامنے تو سجدہ نہیں کرے گا. مال بھی فتنہ ہے. اللہ تعالیٰ مال کے ذریعے سے آزماتا ہے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے، مال دے کر بھی آزماتا ہے، مال لے کر بھی آزماتا ہے. مال دے کر آزمانے کا مطلب یہ ہے کہ یہ خوشی میں مجھے یاد کرتا ہے یا نہیں. میں نے اس کو دولت دی، مال دیا، مکان دیا، جائیداد دی، پراپرٹی دی، یہ مجھے یاد کرتا ہے یا نہیں کرتا. اور مال لے کر بھی کہ غریب بنایا تو یہ شکوا شکایت تو نہیں کرتا، یہ اللہ کے خلاف کلمات تو نہیں بولتا، یہ اللہ کے اوپر تنقیدی باتیں تو نہیں کرتا، یہ اللہ سے متعلق کفرانہ کلمات تو نہیں بولتا. اسی لیے حدیث شریف میں ہے، قاد الفقر ان یکون کفرا، رواہ ابو نعیم فی حلیہ. ابو نعیم نے کتاب الحلیہ میں اس روایت کو نقل فرمایا کہ کبھی کبھی فقیری انسان کو کفر تک پہنچا دیتی، اور وہ نازیبا کلمات اللہ کی شان میں بولتا ہے، گستاخی کر جاتا ہے. تو مال دے کر بھی آزماتا ہے، مال لے کر بھی آزماتا ہے. اسی لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا، انما اموالکم و اولادکم فتنہ. اولاد بھی امتحان کا ذریعہ ہے اور مال بھی امتحان کا. یہاں فتنہ بمانا جو ہمارے ذہن بنے ہوئے ہیں فتنوں کے باب میں کہ فساد، یہ معنی نہیں ہے.
यानी अल्लाह औलाद से भी आजमाता है और माल के जरिए से भी आजमाता है कि ये खुशी में याद करता है या नहीं और अल्लाह ताला की तरफ रुजू करता है या नहीं। इसीलिए रिवायतों में है जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, यारिफ लिल्लाह तबारक व तआला फिर रखा, यारिफुल्लाह तबारक व तआला फिर शिद्दा, औ कमा काल अलैहि सलातु वसलाम, तुम अपनी खुशी के दिनों में अल्लाह को याद करो तो अल्लाह ताला गमियों में तुम्हें याद करेगा। अगर तुमने अपनी खुशी के वक्त में, अच्छे अय्याम में, तंदुरुस्ती में, जवानी में, दौलत के हालात में, मालदारी की शक्लों में अल्लाह को याद किया तो वो बीमारियों में, वो मसाइब में, वो परेशानियों में, वो गरीबी में हमें याद करेगा। इसीलिए सहीहैन की रिवायत है कि बंदा जब नवाफिल का आदी होता है, मसलन इशराक का आदी, चास का आदी, अव्वाबीन का आदी, इसको आदत है इन नवाफिल को पढ़ने की, और बीमारी की वजह से या सफर की वजह से ये नवाफिल नहीं पढ़ पाया तो हदीस शरीफ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, अल्लाह बगैर पढ़े भी उसको सवाब अता फरमाते। ये दलील है इस बात की कि हमने तंदुरुस्ती में अल्लाह को याद किया तो अब ताला मसाइब में हमको याद करता है, गमियों में हमको याद करता है। बल्कि रिवायतों में है कि बंदा जब गमियों में अल्लाह को याद करता है और दुआ करता है तो फरिश्ते अपने रब से सिफारिश करते हैं कि अल्लाह ये कुछ मानूस आवाज आ रही है, यानी ये जो आवाज आ रही है, अल्लाह हे अल्लाह मेरी जरूरत पूरी कर, मैं मुसीबत में हूं, फरिश्ते कहते हैं कि अल्लाह ये मानूस आवाज है, यानी ये पहले भी तुझे याद करने वाला था, वो आवाज आ रही है। मालूम ये होता है कि जब इंसान खुशियों में याद करता है तो गमियों में फरिश्ते भी उसकी सिफारिश करते। यही वजह है कि कुरान करीम का वाकया लीजिए तो मसला हमारी समझ में आ जाता है। हजरत यूनुस अलैहि सलातु वस्सलाम अल्लाह के पैगंबर, मकाम नैनवा पर उनको नबी बनाकर के भेजा गया था, जो इराक इलाक के अतराफ में ये बस्ती थी और बहुत बड़ी बस्ती थी, उनकी तरफ उनको नबी बनाकर के भेजा गया था। जब कौम ईमान न लाई और नतीजतन हजरत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनके लिए बद्दुआ फरमाई और आसार अजाब जब शुरू हो गए, अजाब की निशानियां जब शुरू हो गई, लेकिन अभी अल्लाह ने यूनुस अलैहिस्सलाम को वहां से हटने का हुक्म नहीं दिया था और बिला इजाजत रब के यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहां से निकल गए और एक कश्ती में सवार होकर के जाने लगे। इधर कौम ने जब अजाब के आसार को देखा तो दिल में नदामत आई और तौबा करना चाहा और ईमान लाना चाहा, लेकिन यूनुस अलैहिस्सलाम निकल चुके थे, किन को तलाश करते, किन के हाथ पर जाते, अल्लाह को ये अदा पसंद न आई। खैर, कौम की नदामत थी, उनके दिल में अफसोस था, इसलिए अल्लाह ने अजाब को तो रोक लिया, लेकिन यूनुस अलैहिस्सलाम का बिला इजाजत के निकलना अल्लाह को पसंद ना आया। नतीजा ये हुआ कि वो कश्ती में जा रहे थे और नतीजतन वो कश्ती डूबने लगी और बिलाखिर यूनुस अलैहिस्सलाम को समंदर में डाल दिया गया और मछली के पेट में गए। इसीलिए हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को कुरान ने वजन नून से ताबीर फरमाया, नून का माना मछली, मछली वाले सीधे मछली के पेट में चले गए, लेकिन मछली को कह रखा था कि ये तेरा लुकमा नहीं है, तुझे खाना नहीं है, इसको महफूज रखना है। और जुलमातुन बादुहा फौक बाज, अंधेरे पर अंधेरा था, समंदर का अंधेरा, रात का अंधेरा, फिर ऊपर से मछली के पेट का अंधेरा, और इतनी तारीकियों में, इतने अंधेरों में एक पैगंबर को रखा जा रहा है, यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम को। और उस मौके पर अल्लाह की तरफ से एक तस्बीह उनको तलकीन की जा रही है, एक दुआ उनको तलकीन की जा रही है, और वो दुआ और वो तस्बीह ये है कि ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, ए अल्लाह तेरे अलावा कोई नहीं है और तेरी जात पाक है, मुबर्रा है, मुतहर है, तमाम अयूब से, तमाम नकाइस से तेरी जात पाक है, सुभानक
انی کنت من الظالمین، اللہ میں ہی ظالموں میں سے ہوں، مجھ سے قصور ہو گیا کہ میں تیری اجازت کے بغیر نکل گیا۔ تو حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کے اس واقعے کو نقل کرتے ہوئے، اس تسبیح کو نقل کرتے ہوئے، اس دعا کو نقل کرتے ہوئے آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بہت پیاری بات کہہ کر، اس قرآن کے پڑھنے والوں کو تعلیم دے رہے ہیں، فاستجبنا له ونجیناه من الغم، ہم نے یونس کی اس دعا کو قبول کیا اور ہم نے غم سے ان کو نجات دی، مصیبت سے نجات دی، اس مچھلی کے پیٹ سے نجات دی۔ لیکن کیسے نجات دی؟ یونس علیہ الصلوۃ والسلام کے باب میں آگے قرآن جو لفظ بول رہا ہے، فلولا انه کان من المسبحین للبث فی بطنه الى یوم یبعثون، اگر یونس پہلے سے ہماری تسبیح پڑھنے والے نہ ہوتے، ہمیں یاد کرنے والے نہ ہوتے، تو ہم قیامت تک مچھلی کے پیٹ سے نہ نکالتے۔ یہ واقعہ نقل کر کے قرآن کے پڑھنے والوں کو، میری مائیں میرے بھائیوں، اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ خوشیوں میں یونس یاد کرتے تھے تو غمیوں میں اللہ نے مدد فرمائی اور آپ کو اس غم سے نجات دی، اور فاستجبنا له ونجیناه من الغم فرمایا اور مچھلی کے پیٹ سے نکالا۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم بھی قرآن کے پڑھنے والے اور اس قرآن کے حاملین اور اس قرآن کو سینے میں لینے والے اور قرآت کرنے والے اور ماننے والے، ہم بھی اپنی خوشیوں میں، تندرستی میں، حالات میں، اور جو ہے اپنی مالداری میں اللہ کو یاد کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ ہمارے غمیوں میں اور ہماری بیماریوں میں اور ہمارے بڑھاپے میں اللہ تعالی ہماری نصرت کرے گا، مدد کرے گا۔ یہ اس واقعے سے معلوم ہوا۔ اب ایک دوسرا واقعہ لیجئے، فرعون جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابلے میں کھڑا ہوا اور حضرت موسیٰ کو بہت ستایا گیا، فرعون کی طرف سے بڑی ایذائیں اور بڑی تکلیفیں، اور اس تکلیف کے بعد موسیٰ علیہ السلام جب بنی اسرائیل کو اور اپنی قوم کو لے کر چلے ہیں اور سمندر پر پہنچے اور اللہ نے سمندر میں راستہ بنا دیا اور موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم بنی اسرائیل کو لے کر سمندر کے اس طرف چلے گئے، فرعون بھی اپنے لشکر کے ساتھ چلا اور راستہ اسی طرح بنا ہوا تھا، اور بیچ میں آ کر کے اللہ نے پانی کو ملا دیا اور فرعون اپنے لشکر کے ساتھ غرق ہو گیا۔ اس موقع پر فرعون نے جو جملہ کہا تھا وہ بھی قرآن نے نقل کیا، آمنت برب ہارون و موسیٰ، میں ایمان لا رہا ہوں موسیٰ اور ہارون کے رب پر، لیکن یہ عالم نزا، یہ عالم غرغرہ، یہ عالم سقرات، عالم سقرات اور نزا کا ایمان قبول نہیں ہوتا۔ اس موقع پر غم میں ہے، مصیبت میں ہے، فرعون حالات میں ہے، کیوں اس کی دعا کو اللہ نے قبول نہیں کیا، اس کی بات کو، اس کی تسبیح کو کیوں قبول نہیں کیا؟ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی نقل فرمایا، الان ابھی تو مجھے یاد کر رہا ہے جبکہ اس سے پہلے نسیتا تم اس کو بھول چکا تھا، یعنی تو نے خوشیوں میں، دولت کے نقشوں میں، حکومتوں کے نقشوں میں، تندرستی کے نقشوں میں تو مجھے نسیت بھول چکا تھا، کبھی تو نے مجھ کو یاد نہیں کیا، تو آج میں غمی میں تجھے کیسے یاد کروں گا، تیری مدد کیسے کروں گا؟ یہ واقعہ ہم کو یہ بتا رہا ہے کہ الان نسیت قبل ہذا، تم اس سے پہلے تو مجھے بھول چکا تھا، مجھے یاد بھی تو نے نہیں کیا تھا۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ خوشیوں میں یاد کرنے والوں کو اللہ غمیوں میں مدد فرماتے ہیں۔ تو اس وقت ساری دنیا جو ہے فتنوں سے بھری ہوئی ہے، کہیں بیماریوں کا فتنہ، امام بخاری رضی اللہ تعالی عنہ نے کتاب التفسیر میں فرمایا ہے کہ کثرت اموات بھی فتنہ ہے، بہت زیادہ موت کا واقع ہونا یہ بھی فتنہ ہے۔ ایسی بات ہے کہ اس وقت دیکھ لیجئے کثرت اموات ہو رہی ہے، روزانہ صبح کو آپ کو خبر ملے گی، آج فلاں جوان کا انتقال ہوا، فلاں لیڈیز کا انتقال ہوا، فلاں مرد کا انتقال ہوا۔ میڈیا یہ بتا رہا ہے کہ اس بیماری کے اندر 8 مہینے کے اندر قریباً 2 کروڑ کے قریب پوری دنیا میں مر چکے ہیں، اتنی بڑی تعداد۔ یہ کثرت اموات بھی فتنہ ہے، اور ان فتنوں کے موقع پر صاحب شریعت علیہ صاحب الصلاۃ والسلام نے ہمیں کس بات کی تعلیم دی ہے، کس چیز کو کہا ہے، ہمیں ان چیزوں کو یاد کرنا چاہیے۔ نبی کی تعلیمات اگر ہمارے سامنے ہوگی تو انشاءاللہ تعالی فتنوں کے زمانے میں اللہ ہماری حفاظت کر لے گا۔ تو ایک طرف
बीमारियों का फितना, वबाओं का फितना, कसरत अमवात, कसरत मौत का फितना, उससे बढ़कर फितना यह है कि अकाबिर आए दिन उठते चले जा रहे हैं। एक एक तादाद के मुताबिक, एक गिनती के मुताबिक इन 8 महीनों के अंदर करीबन 800 बड़े बड़े उलमा दुनिया से रुखसत हो गए। 800 करीबन उलमा दुनिया से रुखसत हो गए, वो उलमा के जो इल्म और तकवा और तहारत और पाकीजा जिंदगी लिए हुए थे, और जिनके उलूम और जिनका तकवा और जिनकी तहारत और जिनकी पाकीजगी और जिनकी मुकद्दस जिंदगी उम्मत के लिए उसवा थी, नमूना थी, उनके उलूम से लोग बहरावर होते थे, वो आहिस्ता आहिस्ता दुनिया से रुखसत हो गए। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कुर्ब कयामत में अल्लाह तबारक व तआला इल्म को उठाएगा, लेकिन इल्म को उठाने का यह मतलब नहीं है कि इन किताबों के अंदर से इल्म हुरूफ चले जाएंगे। इन अल्लाह तबारक व तआला ला यंतज़िउल इल्म इंतज़ान वलाकिन यंतज़िउल इल्म बिक़ब्ज़िल उलमा। फरमाया अल्लाह ताला इल्म को उठा लेगा उलमा, उलमाए हसना को और उलमाए मुत्तकियों को उठा करके। एक इस पर इश्काल हो सकता है कि अगरचे उलमा चले गए, उनकी तसनीफात तो बाकी है, उनकी किताबें तो बाकी है जो उन्होंने लिखी हुई है। इसका जवाब यह है कि किताबों के अंदर सीने का सारा इल्म नहीं आ सकता है, सीने का सारा इल्म वो सफीने में नहीं आ सकता है। और दूसरा जवाब सबसे बड़ा यह है कि ठीक है किताबें मौजूद हैं, लेकिन सीना दर सीना जो तकवे के साथ उलूम आते थे वो उलूम कहां आ सकते हैं। इसलिए उनके तकवा वाले कुलूब जो है वो कब्र के अंदर पहुंच गए, और आज उम्मत उन अकाबिर के उलूम से, उनकी इस्लाही बातों से उम्मत महरूम हो चुकी है। तो फरमाया कि कुर्ब कयामत के अंदर अल्लाह ताला उलमा को उठा लेगा, तो एक तरफ उलमा उठते जा रहे हैं और बेशुमार लोगों की मौतें हो रही है, दूसरी तरफ सबसे बड़ा फितना यह है कि हम अपनी मसाजिद से महरूम हो चुके हैं। इसलिए कि रिवायतों में है कि हकीकतन अपनी इबादत गाहों से महरूम होना यह भी एक फितना है। यह इतना बड़ा फितना है, इतना बड़ा फितना है कि जिन लोगों के कुलूब मस्जिद से जुड़े हुए थे, मस्जिद से लगे हुए थे, आज वो बेचारे बेचैन है, लेकिन उसूल है, कवानीन है, कानून है, पाबंदियां है, उन उसूल और कवानीन और पाबंदियों पर भी अमल करना है, लेकिन उन पाबंदियों के नतीजे में आज हम अपनी इबादतों इबादतगाहों में नमाज पढ़ने नहीं आ सकते। उसके साथ दूसरा मसला यह है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस बात पर हमें जोर दिया था कि मिल मिल कर खड़े रहो, कंधे से कंधा मिला करके खड़े रहो और तुम्हारी सफ़ें दुरुस्त हो, बल्कि हजरत सफ़ें दुरुस्त करने के लिए चलते थे, बल्कि रिवायतों में फरमाया गया कि बीच में अगर खला रखोगे तो शैतान आ जाता है, ये तमाम बातें। और इन तमाम बातों के बावजूद आज हमें उसूल और कानून के तहत बीच में डिस्टेंस के खड़ा होना पड़ता है, बीच में खला रख करके खड़ा होना पड़ता है। जाहिर सी बात है कि यह भी एक फितना है हमारे लिए कि हम अपनी इबादत गाहों के अंदर आने से और उस तरह पर इबादत करने से महरूम हो चुके हैं। और उससे बढ़कर फितना यह है कि मासी और बेहयाई बढ़ती जा रही है, गुनाहों की कसरत इतनी हो चुकी है, इतनी हो चुकी है कि जो लोग नमाज के आदि थे वो नमाज अब घर पर पढ़ने लगे, और तबीयत में वो काहिली आ गई कि अब घर पर भी नमाजें गायब होने लगी। हजरत शाह अब्दुल अजीज साहब मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर आजीजी में लिखा है कि कोई शैतान जब किसी बंदे को महरूम करना चाहता है तो कैसे महरूम करता है। फरमाया पहले उसके दिल से मुस्तहबात की मोहब्बत निकाल देता है, मुस्तहब यानी वो अमल करना छोड़ देता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो सुन्नतों को छोड़ने लगता है और सुन्नतों को तर्क करने लगता है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुबारक आमाल को छोड़ने लगता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसके दिलों से वुजूब की मोहब्बत खत्म हो जाती है वाजिब आमाल की, फिर आहिस्ता आहिस्ता उसके दिल से फराइज की मोहब्बतें खत्म हो जाती है, वो फर्ज को भी छोड़ने लगता है, और फिर जब फर्ज को हमेशा छोड़ने वाला बन जाता है तो एक दिन वो आता है कि मौत से पहले उसका ईमान भी वो खत्म कर देता है। अल्लाहुम्मा फजना, अल्लाह हमारे ईमान की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला हम इसीलिए कुरान करीम में अल्लाह ने ये जरूर फरमाया कि बस अल्लाह मिन फजली
अल्लाह का फजल मांगो अल्लाह से, और अल्लाह के फजल में, अल्लाह के वहां खजाने में कोई कमी नहीं है। रिवायतों में है कि सारी दुनिया मिलकर ऐसी 10 दुनिया का मुतालबा करे और मैं सबको 10 दुनिया देने पर आ जाऊं, और सिर्फ मौजूदा जमाने के लोग नहीं बल्कि आदम से लेकर कयामत तक के लोग एक मैदान में जमा होकर मुझसे मांगने लगे और यूं कहे कि मुझसे मांगो और मैं सबको 10 दुनिया के बराबर अता करूं, तो भी मेरे खजाने में इतनी कमी नहीं आएगी कि एक सुई को समंदर में डालो उसके साथ कितना पानी होता है, इतनी भी मेरे खजाने में कमी नहीं आती। सब कुछ अल्लाह ही के पास है, औलाद का खजाना उसी के पास, माल का खजाना उसी के पास, इज्जत का खजाना उसी के पास, लेकिन साहिब शरीयत ने जो हमें बताया है वो मांगना पहले होना चाहिए। ये दुनिया मांगना और खजाने मांगना और औलाद मांगना ये भी अल्लाह ही से मांगना है, लेकिन इसके बजाय साहिब शरीयत ने जो हमें बताया है उसको पहले मांगना चाहिए। पहले तो साहिब शरीयत अला साहिब सलातु वस्सलाम ने बताया, फरमाया अल्लाह से हिदायत मांगो। हिदायत इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम, ए अल्लाह मुझे सीधे रास्ते पर चला। अगर तूने सीधा रास्ता ही नहीं दिया, ईमान ही न दिया, तो न नमाज है, न रोजा है, न जकात है, न हज है, कोई इबादत अल्लाह कबूल नहीं करेगा। ए अल्लाह मुझे सीधे रास्ते पर हिदायत पहले मांगो। अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वस्सदाद, ए अल्लाह मैं तुझसे हिदायत मांगता हूं और सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक मांगता हूं। दूसरी रिवायत में है नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाहुम्मा इन्न कुलूबना व नवासियना व जवारिहना बियदिक लम तुमल्लिकना मिन्हा शैया फइज़ा फ़अलत ज़ालिक बिना फ़क़ुल अंत वलीयुना वहदिना इला सवाय सबील। ए अल्लाह मेरा दिल और मेरी पेशानी तेरे हाथ में है, तू मुझे पकड़ ले और सीधे रास्ते पर चला दे। अगर तूने मुझको अपने नफ्स के हवाले कर दिया, अपनी जात के हवाले कर दिया, तो ए अल्लाह शैतान और नफ्स मुझे दुनिया में तबाह बर्बाद कर देगा और मैं कतान जो है वो तेरी इबादत नहीं कर पाऊंगा। तो साहिब शरीयत अला साहिब सलातु वसलाम फरमाते हैं कि सबसे पहले अल्लाह से हिदायत मांगो, और हिदायत के बाद दूसरे नंबर पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया सुबात अलद दीन मांगो, यानी दीन पर जमना और साबित कदम रहना मांगो। अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलु या मुसर्रिफ अल कुलूब सर्रिफ कुलूबना इला ताअतिक वसब्बित कुलूबना अला दीनिक, ए अल्लाह हमारे दिलों को तेरे दीन की तरफ, ईमान की तरफ फेर दे और हमें ईमान पर कायम दायम रख, तजब्जुब ना आ जाए हमारे ईमान में। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी उम्मत पर एक वक्त वो आने वाला है कि सुबह मोमिन होगा शाम को काफिर हो जाएगा। युस्बिहु रजुल मोमिनन वयुम्सी काफिरन वयुम्सी मोमिनन वयुस्बिहु काफिरन, मुहद्दिसीन ने उसका मतलब बयान फरमाया कि सुबह को उसका पक्का ईमान होगा कि यह हलाल है, यह हराम है, यह जायज है, यह नाजायज है, यह करना चाहिए, यह नहीं करना चाहिए, यह सुबह को पक्का ईमान होगा। लेकिन जब शाम होगी तो वो ये सोचेगा अरे सारे लोग हराम कर रहे हैं, मैं भी कर लूं तो क्या हुआ, सारे लोग जिना में मुब्तला है, मैं भी कर लूं तो क्या हुआ, सारे लोग सूद के मसले में हैं, मैं भी खा लूं तो क्या हुआ, सारे लोग बेइज्जती पर उतरे हुए हैं, मैं भी कर लूं तो क्या हुआ। जिसका ईमान सुबह को हलाल और हराम पर था, जायज और नाजायज पर था, शाम में तजब्जुब आ गया और तजब्जुब आने की वजह से उसने हराम को हलाल समझा और हलाल को हराम समझ लिया, नतीजा ये होगा नबी फरमाते हैं सुबह का मोमिन शाम को काफिर हो जाएगा और शाम का मोमिन सुबह को काफिर हो जाएगा। यानी ऐसे वक्त में इंसान के हालात, उसके दिल के हालात बदल जाएंगे, तजब्जुब आ जाएगा। हमारे हजरत शेखुलीन रहमतुल्लाह अलैह के बाब में लिखा है, फरमाया कि मैं किताब बुखारी शरीफ का मुताला कर रहा था और मुझे एक इश्काल किताब तफसीर में आ गया, और वो इश्काल ये आ गया कि अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ, इंसान को वही काम आएगा जो उसकी मेहनत है, जो उसकी कोशिशें हैं, उसकी नमाज, उसका रोजा, उसकी जकात, उसका हज, उसका खर्च, उसका दादो देश, यही उसको बचा सकता है अल्लाह के वहां। तो आयत ये बता रही है कि दूसरों के आमाल काम नहीं आएंगे, मेरे ही आमाल मुझको बचाएंगे। जबकि अहादीस मुबारका में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईसाले सवाब की रिवायतें बयान फरमाई
कि कोई कुरान पढ़ के ईसा अलैहि सवाब करता है तो मरहूम की बख्शिश होती है, कोई मरहूम के लिए सदका करता है उससे भी उसको फायदा होता है, कोई मरहूम की तरफ से हज बदल करता है उससे भी उसको फायदा होता है। तो रिवायतों से मालूम होता है कि दूसरों का अमल मेरे काम आता है, और कुरान की आयत से मालूम होता है कि दूसरों का अमल काम नहीं आता। अब ये मुताला कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं बुखारी का, और सवाल का जवाब समझ में नहीं आ रहा है। रात ही में निकले अपने उस्ताद मोहतरम हजरत गंगोही नवरल्लाहु मरकदहू की खिदमत में, फजर की नमाज में पहुंचे, सवाल किया हजरत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह से कि हजरत ये इश्काल है, आयत में ये है, हदीस में ये है, क्या जवाब इसका। हजरत ने यूं चुटकी में मसला हल कर दिया, फरमाया आयत का ताल्लुक लैस लिल इंसान इल्ला मा सआ का ताल्लुक जो है वो ईमान से है, मतलब एक का ईमान दूसरे को नहीं बचा सकता है। अगर बाप मुसलमान है और बेटा काफिर है तो बाप का ईमान काफिर बेटे को नहीं बचा सकेगा कयामत में, और अगर बेटा मुसलमान है और बाप काफिर है तो बेटे का ईमान ये बाप को नहीं बचा सकेगा। तो आयत का ताल्लुक ईमान से है और हदीस का ताल्लुक आमाल से है, आमाल एक दूसरे को पहुंचते हैं। फरमाया हजरत शैकुलिन का जुमला सुनिए, हजरत फरमाते हैं कि मैं इसी शक और तजब्जुम में मर जाता अगर तो मेरा खात्मे पर ईमान ना होता, कुरान के खिलाफ ईमान होता। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं तजब्जुब ये ईमान से बहरहाल निकलने का मसला है, शक हो जाना किसी मसले के अंदर। तो हजरत फरमाते सुबह का मोमिन शाम को काफिर, शाम का मोमिन सुबह को काफिर, मतलब सुबह हलाल समझ रहा था शाम को हराम को हलाल समझेगा और हलाल को हराम समझ लेगा। तो हकीकत यह है कि ज़ाते अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया सुबात फिद्दीन अल्लाह से मांगो कि अल्लाह मुझे दीन पर कायम रखना, वसब्बित अलल ईमान हमें ईमान पर कायम रखना, दीन पर कायम रखना। इसीलिए एक देहाती सहाबी रजी अल्लाह तआला ने हुजूर पाक सासम से फरमा रहे या रसूलल्लाह मैं अल्लाह से क्या मांगू, फरमाया अल ईमान वसब्बित अलल ईमान, ईमान मांगो अल्लाह से और ईमान पर कायम रहना मांगो। तीसरे नंबर पर हमें क्या मांगना है अल्लाह से, तीसरे नंबर पर रिवायतों से मालूम होता है कि जन्नत और जहन्नम मांगो अल्लाह से, जन्नत मांगो जहन्नम से पना चाहो। नबी अलैहिस्सलाम ने जगह जगह खुद भी अपनी दुआ में इशारा फरमाया और सहाबा को भी तलकीन फरमाया अल्लाहुम्मा इन्नी असलुकल जन्ना व औजु बिका मिनन नार, जन्नत और जहन्नम को मांगो। चौथी चीज जो मांगने की अल्लाह के वो आफियत मांगो। आपने अपने चचा हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु को फरमाया या अम्मे ओ मेरे चचा सलिल्लाह अलआफिया, अल्लाह से आफियत मांगो। ये हालात, ये फितने, ये गुनाहों के फितने, ये अय्याशियों के फितने, ये बदमाशियों के फितने, ये नमाजों के छोड़ने के फितने, ये वबाओं और बलाओं के फितने जो हैं, ये सारे फितने चारों तरफ से इस वक्त जो हैं हमारी नजरों के सामने हैं। ऐसे मौके पर हमें अल्लाह ताला से आफियत मांगना है, सलिल्लाह अलआफिया, अल्लाह ताला से हमें आफियत मांगना है। इसीलिए नबी अलैहिस्सलाम की दुआ से मैंने इब्तिदा की, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, आपकी दुआ है अल्लाहुम्मा इन्नी अऊजु बिका मिनल फितन मा ज़हर मिनहा व मा बतन, ए अल्लाह मैं ऐसे फितनों से पना चाहता हूं जो जाहिर हो या छुपे हुए हो। जाहिरी फितने तो हम जानते हैं, लेकिन छुपे हुए फितने, वो नफ्स का फितना, वो शैतान का फितना, वो हमारे उन दुश्मनों का फितना जो दोस्तों की शक्ल में हुआ करते हैं और हमें पता भी नहीं चलता कि इनकी तरफ से हमें कोई फितना पहुंच रहा है, कोई तकलीफ पहुंच रही है, कोई मुसीबत आ रही है। ये तमाम के तमाम वमा बतन में दाखिल है। नबी अलैहिस्सलाम ने एक जामे दुआ हमको सिखाई, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊजु बिका मिनल फितन, ए अल्लाह मैं फितनों से पना चाहता हूं, मा ज़हर मिनहा वमा बतन, जो जाहिर हो उस फितनों से भी और जो छुपे हुए फितने हो, ए अल्लाह उनसे भी मैं पना चाहता हूं। तो मेरे भाइयों, ये चारों तरफ से इस वक्त वबाएं बलाएं और मसाइब और परेशानियां और बीमारियां और कसरत मौत और ऐसे मौके पर उसके साथ साथ गुनाहों के फितने जो चारों तरफ से चल रहे हैं, ऐसे मौके पर हम तमाम को अल्लाह से आफियत मांगना है, फितनों से पना मांगना है और रुजू इल्लाह करना है, अल्लाह ताला की तरफ रुजू करना है। असबाब जाहिरिया को जहां हम इख्तियार कर रहे हैं वहां सबसे बड़ा सबब यह है कि हम अल्लाह को राजी करें, कसरत से इस्तिग़फ़ार करें। इतना इस्तिग़फ़ार कुरान करीम में अल्लाह ताला ने
नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बाब में जो हजरत नूह ने कहा था, ए मेरी कौम इस्तग़फार करो, नतीजा क्या होगा, इस्तग़फिरू रब्बकुम इन्नहू काना गफ्फारा, अल्लाह मग़फिरत भी करेगा, युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, बारिश भी बरसाएगा, वयुमदिदकुम बि अम्वालिन व बनीन, माल भी अता करेगा, औलाद भी अता करेगा, वयजअल लकुम अनहारा, नहरें भी जारी कर देगा, और उसके अलावा तुम्हें बहुत सारे फायदे मिलेंगे। तो मेरे भाइयों, ये कुरान हमको भी यूं कह रहा है कि तुम भी तौबा करो, इस्तग़फार करो, अल्लाह की तरफ रुजू करो। जहां जहां तक मेरी आवाज पहुंच रही है, इस लाउड स्पीकर के जरिए से, इस मस्जिद के जरिए से, मेरी सबसे आजिजाना मुअद्दबाना दरखास्त है, रोजाना दो रकात सलातु तौबा पढ़ो, दो रकात सलातु तौबा रोजाना पढ़ो, और सलातु तौबा पढ़कर अपनी तरफ से माफी मांगो, अपनी औलाद की तरफ से माफी मांगो, अपने अकारीब और रिश्तेदारों की तरफ से माफी मांगो, और पूरी उम्मत की तरफ से माफी मांगो, और अल्लाह से कहो कि अल्लाह उम्मत तौबा नहीं करती, मैं सारी उम्मत की तरफ से तौबा कर रहा हूं, इलाहल आलमीन तू सबको हिदायत और सबको जो है गुनाहों से पाक और साफ फरमा। अल्लाह जल्ल शानू हम तमाम को इन फितनों से, इन बला और वबा से हमारी हिफाजत फरमाए, और हमें इस्तग़फार की तौफीक अता फरमाए, बुराइयों से हम सबको नजात अता फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।